नमस्कार दोस्तों, विद्यार्थी अपडेट में आपका स्वागत है। अभी अभी दिल्ली हाई कोर्ट की तरफ से पर्सनल असिस्टेंट के एडमिट कार्ड जारी हुए हैं, जिसमें उसके टाइपिंग टेस्ट को लेके एडमिट कार्ड का लिंक दिया गया है। तो आप इस लिंक पे क्लिक करके आप sarkarijobfind.com पे आप यहाँ नीचे आके दिल्ली हाई कोर्ट ये टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड पे क्लिक करके आप यहाँ एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे आप नीचे आएंगे, जिसमें सीनियर पर्सनल असिस्टेंट की पोस्ट थी जनरल की 11, ओबीसी की 23, ईडब्ल्यूएस की 10, एससी की 9, एसटी की 7। ऐसे ही पर्सनल असिस्टेंट जनरल की 29 पोस्ट थी, ओबीसी की 17, ईडब्ल्यूएस की 16, एससी की 10, एसटी की 5। तो इस तरह से आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको डाउनलोड टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड का लिंक दिया गया है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके पास एक नया पेज खुलेगा, जिसमें आप अपना एप्लीकेशन नंबर, डेट ऑफ बर्थ, सिक्योरिटी पिन डाल के आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो ऐसे ही किसी भी तरह की नई अपडेट पाने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक कीजिए, ताकि सबसे तेज़ अपडेट आपके पास पहुंच जाए। धन्यवाद।